बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय वाइटी फैमिली। और ये जी आज जो मौसम था माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत हो रहा था, बादल आए हुए थे, तो हमने सोचा क्यों ना जी मौसम को एंजॉय किया जाए और थोड़ा बाहर जाएं, बच्चों को लेके जाएं और घूमें फिरें। और हम गए जी बाहर और फिर घूमे फिरे, कुछ खाया पिया और बच्चों ने कहा कि हमने डोनट लेने हैं। और इस तरह जी हम घूम फिर के फिर घर आ गए। और घर आए तो दिल कर रहा था कि कुछ अब मीठा बनाया जाए, तो हमने बनाया जी सवैयाँ। और ये जी मैं लाई थी सवैयाँ कालाबाग से, जब मैं घूमने फिरने हम गए थे कालाबाग। और ये वहाँ की बहुत ही मशहूर सवैयाँ, ये सूजी की बनी हुई हैं। और वैसे हम घर में भी ये आटे से भी तैयार करते हैं, लेकिन ये वाली जो है ना ये स्पेशल सवैयाँ और इनका टेस्ट जो है ना वो बहुत ही मज़े का था। ये मीठी सवैयाँ हम तैयार करते हैं, ये मियाँ वाली की ट्रेडिशनल डिश है। और यहाँ पे जी मुझे सवैयाँ बनाने के लिए ज़रूरत थी गुड़ की, साथ ही देसी घी, सवैयाँ, पानी। और एक सॉस पैन में मैंने पानी लिया और इसको मैंने बॉईल करके इसमें सवैयाँ ऐड कर ली। और जैसे ही सवैयाँ बॉईल हुई तो इनको मैंने स्टेन कर लिया और सर्विंग निकाली। सर्विंग में मैंने सवैयाँ जो है वो डाली और उसके ऊपर देसी घी के साथ गुड़ डाला। वैसे इसमें शक्कर डलती है, लेकिन पर्सनली हमें गुड़ पसंद है, तो हमने गुड़ जो है ना वो छोटा छोटा तोड़ के फिर इसके ऊपर ये डाला। और ये जो है सवैयाँ कैसे सर्व की जाती हैं, ये जी बग़ैर स्पून के सर्व की जाती हैं और ये हाथ से खाई जाती हैं। और इनका हाथ से खाने का अपना ही एक मज़ा होता है। और ये जी हमारे मियाँ वाली की ट्रेडिशनल डिश है जो कि हमारे इलाके में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। और ये जी मैंने पूरी रेसिपी वैसे तो शेयर कर दी, और प्रॉपर अगर आप लोगों ने रेसिपी इसकी देखनी है तो वो भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। और माशाल्लाह से सुबह का आगाज़ हो चुका है और यहाँ पे मैं बच्चों के लिए चीनी वाला पराठा बना रही थी और साथ ही बन रही थी उम्मे की टी। और यहाँ पे मैंने साफ़ियाँ धोने के लिए नीम गर्म पानी लिया और उसमें सर्फ़ डाली और इनको तकरीबन 3 से 4 घंटे मैंने भिगो दिया। उससे ये है कि इसका जो मैल है वो अच्छी तरह से निकल जाता है। मन सुनाएं आप, टॉपिक क्या है? बादशाह और माली। एक दिन एक बूढ़ा माली बाग में पौधे लगा रहा था। इतने में बादशाह अपने सिपाहियों के साथ उधर से गुजरा। उसने इतने बूढ़े आदमी को काम करते देखा तो बड़ा हैरान हुआ। वो बूढ़े के पास आकर बड़ी दिलचस्पी से उसका काम देखने लगा। शाबाश, ठीक हो गया। ठीक हो गया हनिया। और यहाँ पे मैं सरदाई की रेसिपी बनाने लगी थी और मेरे चैनल पे पहले मैं सरदाई की रेसिपी दे चुकी हूँ। वो वाली जो रेसिपी है वो मैंने कूंडी डंडे में बनाई थी और ये वाली जो रेसिपी है ये मैं ब्लेंडर में सिखाऊंगी। और रेसिपी का सामान भिगो के मैं आ गई थी छत पे। और माशाल्लाह से छत पे जो है बहुत ही खूबसूरत मौसम हो रहा था, बादल आए हुए थे और बारिश वाला मौसम बना हुआ था।
आज संडे था तो मैंने सोचा जी संडे को एंजॉय किया जाए और क्यों ना बिरयानी बनाई जाए। तो यहाँ पे जी मैंने बनाई बहुत ही मज़े की दम वाली बिरयानी। और जी खाना खाने के बाद दिल कर रहा था कि अब कुछ डेज़र्ट हो, तो फिर मैंने सोचा कि चलें जी आज जो है ना स्ट्रॉबेरी और बनाना आइसक्रीम बना लेते हैं। और मैंने जी बनाई यहाँ पे स्ट्रॉबेरी बनाना आइसक्रीम, जो कि बड़ी ही चिल और मज़े की रेडी हुई थी। और यहाँ पे छत पे मैं आई थी कि रोटी वाले रुमाल जो मैंने डाले हैं वो उतार लूँ। तो मौसम माशाल्लाह से खुशगवार था और बारिश हो रही थी। और शुक्र है कि साफ़ियाँ जो है मेरी वो गीली होने से बच गईं और इनको मैंने तह लगाया। ये जी साफ़ियाँ मेरी घर की हैं और ये जो है ये मेरी मेहमान वगैरह अगर आ जाएं तो उसके लिए मैंने रखी होती हैं साइड पे। ये 3 मेरी जो है ना ये गेस्ट के लिए और जो 2 हैं वो मेरी घर के यूज़ के लिए हैं। और यहाँ पे चाय का टाइम हो गया था, तो चाय के टाइम मैंने सोचा चलें जी साथ बना लेते हैं यहाँ पे आलू के कबाब। और फिर मैंने रेडी किए जी आलू के कबाब, जो कि बहुत ही मज़े के बन के रेडी हुए थे। और मौसम जो है ना माशाल्लाह से अभी तक बहुत प्यारा था। और मैं फिर किचन में आई और किचन में आके मैंने आज दाल माश बनाई। दाल माश के लिए दिल कर रहा था और ये जी दाल माश जो है ना बहुत ही मज़े की बन के रेडी होती है। और
और ये जी हांडी जो है ना वो मैं हल्की आंच पे छोड़ के आ गई थी और दोबारा मैं वेदर देखने आई तो माशाल्लाह से बादल वगैरह जो है ना वो अब थोड़े थोड़े कम हो चुके थे और सूरज निकल रहा था। ये शाम का टाइम है और दोबारा मैं अपने किचन में आई और यहाँ पे अपनी हांडी को कंप्लीट किया और उसके बाद जी हमने तंदूर से बाहर से रोटियाँ लगवाईं और खाना सर्व किया। और ये जी रोटियां और सालन जो बच गया था तो इसका मैं छोटे छोटे तोड़ लेती हूँ और सालन में मिक्स करके बैज ये मैं डॉगीज़ और कैट्स वगैरह होती हैं तो उनको डाल के आती हूँ और उनको बड़ा इंतज़ार होता है कि अभी उम्मी शकील आएगी हमारा खाना लेके। और अक्सर इस तरह होता है कि जिस दिन मैं ना डालूँ उनको, मैं छत पे जाती हूँ तो देखती हूँ तो वो दरवाज़े के आगे पीछे बिल्लियाँ शिलियाँ घूम रही होती हैं और स्मेल कर रही होती हैं कि किसी ने खाना शाना नहीं डाला। फिर मुझे होता है कि नहीं, इनको तो बड़ा इंतज़ार होता है कि अभी उम्मी शकील आएंगी हमारा खाना लेके, तो फिर जी मेरी कोशिश होती है कि उनको ज़रूर कुछ ना कुछ डालूँ। और ये एक अच्छी आदत है और अच्छी बात है और ये सवाब का काम है। तो आप भी ये जो चीज़ अच्छी देखा करें तो ज़रूर अपनी लाइफ में लाया करें। और ये जी जो दो दो लाइटें नज़र आ रही हैं ना, ये मैं अभी डाल के आई हूँ खाना डॉगीज़ को। तो ये जी खड़े थे डॉगीज़ दो